أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. وقال تعالى ما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. میرے محترم بھائی بزرگوں، اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں سے ہزاروں ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے، اور اس میں کوئی شک و شبے کی گنجائش نہیں ہے. لیکن پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے، جب اللہ کو اپنے بندوں سے اتنا پیار ہے تو پھر بندوں پر اللہ مصیبتیں کیوں ڈالتا ہے؟ آفتیں، بلائیں طرح طرح کی آتی ہیں، فتنوں کے اندر مبتلا کیا جاتا ہے اور پریشانیوں کی چکی میں پیس دیا جاتا ہے، یہاں تک کہ حالات سنگین ہوتے ہیں جو انسانوں کے لیے ناقابل برداشت ہو جاتے ہیں. تو اللہ ایسا کیوں کرتا ہے؟ یہ سوال دل کے اندر بار بار پیدا ہوتا ہے کہ جب اللہ پیار کرتا ہے تو اتنے شدید حالات کا سامنا کیوں کرنا پڑتا ہے؟ تو دراصل اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک نام رب بھی ہے. رب کہتے ہیں تربیت کرنے والا. تربیت جو ہے اس کے انداز الگ ہوتے ہیں. کبھی تربیت میں پیار ہوتا ہے، کبھی سختی ہوتی ہے، کبھی تھپڑ بھی کھانا پڑتا ہے. ماں اپنے بچے سے پیار بھی کرتی ہے اور کبھی کبھی اٹھا کے پھینک بھی دیتی ہے، تھپڑ بھی رسید کر دیتی ہے. بچہ نہ نہائے تو زبردستی بچہ چیختا رہتا ہے، وہ نہلاتی رہتی ہے، وہ رگڑتی رہتی ہے، بچہ بلبلاتا رہتا ہے. پڑوس والا سنے گا تو کہے گا ماں کتنی بڑی ڈائن ہے کہ بچے کو رولا رہی ہے. حالانکہ ماں کیا ہے؟ بچے کی صفائی کر رہی ہے. مار رہی ہے تو وہ مار کے اندر بھی ماں کا پیار شامل ہوتا ہے. کسی کوئی اور تو مار کے دے کے ذرا لپٹ جائے گی اس سے، لیکن خود مارے گی تو اس کے مارنے میں پیار ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ بھی رب ہے، اپنے بندوں کی تربیت کرتا ہے، اور تربیت کے انداز اللہ کے مختلف ہیں. حالات جو آتے ہیں ان کی مختلف وجوہات ہوتی ہیں. پہلی وجہ تو یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آزماتا ہے، جس سے پیار کیا جاتا ہے اس کا امتحان لیا جاتا ہے. آپ کسی سے محبت کریں تو کبھی تو دے کے آزمائیں گے اور کبھی مانگ کے لے کے آزمائیں گے. آڑے وقت میں اس کو آپ آزمائیں گے کہ یہ مصیبت میں میرا ساتھ دے رہا ہے یا مصیبت کے وقت میں قدم پیچھے کر لیتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ حالات ڈالتا ہے. قرآن کے اندر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات کو جگہ جگہ بیان کیا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ ولما یأتکم مثل الذین خلوا من قبلکم
क्या तुम्हारा ख्याल है यही जन्नत में चले जाओ और तुम्हारे ऊपर वो हालात नहीं आएंगे जो पिछलों पे आए थे। मस्सतहुमुल बासा, उन पर हालात आए मुश्किलात के, परेशानियों के, फक्र फाके के, वद्दर्रा, और इसी तरीके से उनके ऊपर हालात आए मजरतों के, मुश्किलात के। मस्सतहुमुल बासा वद्दर्रा वज़ुलज़िलू, कुरान कह रहा है यहां तक कि उनको झिंझोड़ दिया गया और ऐसा झिंझोड़ा गया, हत्ता यकूल रसूल वल्लदीन आमनू माहू मता नसरुल्लाह, के रसूल और रसूल के साथी सब चीख पड़े मता नसरुल्लाह, अल्लाह कब मदद आएगी, कि अल्लाह हमें इससे ज्यादा आजमाना आप चाहते हैं, अब तो हमारे बस में नहीं रहा। रसूल चीख पड़े, रसूलों के मानने वाले पुकार उठे, तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया अला इन्ना नस्र अल्लाह करीब, सुनो सुनो अल्लाह की मदद करीब ही है, आने वाली है। तो ये अल्लाह की तरफ से आजमाइश है। 21वें पारे में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया है احسب الناس ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتن الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين, क्या लोगों का ख्याल है कि बस आमन्ना कह देंगे, ईमान लाए, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, वहुम ला युफ्तनून, और उनको आजमाया नहीं जाएगा? नहीं नहीं ऐसा हरगिज नहीं है। वलकद फतन्नल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, हमने पहलों को भी आजमाया है। वलकद फतन्नल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, पहलों को जब आजमाया है तो ये मेरी रविश है, मेरा तरीका है इम्तिहान लेने का, तुम्हें भी आजमा के रहूंगा। فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ, تاکہ پتہ چلے کہ حق گو کون ہے اور جھوٹا کون ہے, علل اعلان لوگوں کے سامنے ظاہر ہو جائے, ویسے تو میں بھی نیک نظر رہا, آپ مجھے نیک نظر آ رہے ہیں, لیکن حالات پڑنے پر بھی آدمی حق کا ساتھ نہ چھوڑے, مصیبت آنے پر بھی وہ راہ حق پر ثابت قدمی سے جمع رہے, یہ لوگوں کے سامنے اسی وقت ظاہر ہوگا کہ حالات میں بھی اس بندے نے حق کا ساتھ نہیں چھوڑا, حق پر جمع رہا ہے. اللہ کو تو پتہ ہی ہے, لیکن اعلی رؤوس الاشہاد, علل اعلان سب کو معلوم ہو جائے حق پرست کون ہے, باطل پرست کون ہے. تو یہ پہلا سبب ہوتا ہے اللہ تبارک و تعالی کا بندوں پر مصیبتوں کے لانے کا, کہ اللہ آزمانا چاہے. دوسرا سبب ہوتا ہے بندوں کے گناہوں کا کفارہ. یہ بندے گناہ کرتے ہیں اور کرتے چلے جاتے ہیں, کہا جائے تو بے جان ہوگا, گناہوں کے ریکارڈ قائم کر دیتے ہیں, سارے حوصلے گناہوں کے پورے کر لیتے ہیں, پھر توبہ بھی نہیں کرتے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ میں نے بتایا کیا ہے, رب ہے رب, اللہ یہ چاہتا ہے کہ میں اپنے بندے کو دنیا سے جب بلاؤں تو پاک صاف بلاؤں. تو اللہ تبارک و تعالی اس پر مصیبت ڈالتا ہے. گناہوں کا کفارہ اللہ کی طرف سے آئی ہی آزمائشیں ہو جاتی ہیں. حدیث میں اللہ کے نبی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے, ما اصاب ما یصیب مؤمن من مصیبۃ ولا وسب ولا ہم ولا غم ولا حزن حتی الشاک یشاکھا, کہ ایمان والے کو جب کوئی مصیبت پہنچتی ہے, چاہے وہ غم سے تعلق رکھے, تکلیف سے تعلق رکھے, یہاں تک کہ جو کانٹا اس کے پیر میں چبھتا ہے اس پر بھی اللہ تبارک تعالی حتی انہ خطیئتہ, اس کے گناہ معاف ہوتے ہیں. تو حالات اللہ تبارک و تعالیٰ پریشانی ڈالتا ہے گناہوں کے معاف کرنے کے لیے, کہ گناہ معاف ہو جائیں. تم نے گناہ تو کیے, معافی نہیں مانگی, لیکن میں تمہیں پاک صاف کروں گا. جیسے بچہ گندا ہو جائے, خود نہاتا نہیں ہے جلدی, وہ سمجھتا میں ٹھیک ہوں, تو ماں کیا کرتی ہے, زبردستی پکڑ کر کے اور نہلا دیتی ہے, اسے صاف کر دیتی ہے. اللہ کہہ رہا ٹھیک ہے, تم
गुनाहों से धुलना नहीं चाहते, तौबा नहीं करना चाहते, मैं रब हूं, मैं तुम्हें साफ करूंगा, मैं तुम्हारे ऊपर हालात लाऊंगा, इन हालात की भट्टी में डाल करके हम तुम्हें तपा करके क्या कर देंगे, साफ सुथरा कर देंगे। तो गुनाहों की वजह से आते हैं। तीसरे जो हालात आते हैं वो दर्जात की बुलंदी के लिए आते हैं, दर्जात की बुलंदी के लिए। हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, एक बंदे का दर्जा और मकाम जन्नत में अल्लाह ने तय कर दिया कि जनाब ये क्या है, इस दर्जे तक पहुंचेगा, इस खास मकाम तक इसको पहुंचना है, हमें पहुंचाना है उसे, ये मेरा मखसूस मकबूल बंदा है और ये दर्जा मैं उसको दे के रहूंगा, आमाल उसके इतने हैं नहीं कि वहां तक पहुंच सके, आमाल उसके छोटे हैं, उस मकाम को हासिल नहीं कर सकते, वहां तक आमाल की बुनियाद पर वो पहुंच नहीं सकता। अल्लाह इसको वीवीआईपी बनाना चाहता है और ये वीआईपी पे रुका हुआ है, ये गायब रुका हुआ है वीआईपी पे, और अल्लाह इसको वीवीआईपी बनाना चाहता है। तो फिर अल्लाह तबारक व तआला क्या करता है, इस पर हालात डालता है और उन हालात पर बंदा सब्र करता है। सब्र की बुनियाद पर अल्लाह तबारक व तआला वो मकाम देते हैं जो इसके लिए जन्नत में अल्लाह ने तय किया है, वहां तक ये पहुंच जाता है, हदीस के अंदर मौजूद है। जैसे कि सहाबा पर हालात, अंबिया किराम पर हालात, अल्लाह वालों पर हालात, तो उनके गुनाहों की वजह से नहीं आते, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला उनके दर्जात को क्या करता है, बढ़ाता है। सहाबा पर इस कदर हालात आए कि एक मरता हजरत खब्बाब बिन अरत रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मस्जिद हराम में कहने लगे, अल्लाह के नबी बस अब सब्र का पैमाना लबरेज हो गया, सब्र नहीं होता हमसे। अल्लाह के नबी यू टेक लगाए हुए थे, टेक छोड़ दिया आपने, पर मैं इतनी में घबरा गए तुम, इतनी में तुम्हारे सब्र का दामन छूटने लगा। और फिर आपने फरमाया कि तुमसे पहले लोगों पर तो इससे बहुत शदीद हालात आए हैं, और आपने फरमाया उन पर हालात का शिकंजा इतना कसा गया, इतना कसा गया, यमशुतु बि अमशातिल हदीद मा दून लहमिही व इदमी, कि लोहे की कंघी से उनके गोश्त को पूरा मोच लिया जाता था, सिर्फ हड्डियां बाकी रह जाती थी। ويوضع المنشار على مفرق رأسه فيشق شقتين, बीच सर पे आरा रख करके चीर दिया जाता था, लेकिन इसके बावजूद ईमान से एक जर्रा बराबर, एक रत्ती बराबर वो पीछे हटने के लिए तैयार नहीं, इतने शदीद हालात। तो अल्लाह तबारक व तआला हालात लाता है दर्जात की बुलंदी के लिए, कि बंदे को जो मुझे मकाम देना है, जो दर्जा देना है, अभी उस दर्जे तक पहुंचा नहीं है, लिहाजा मैं हालात डालूंगा। देखिए अल्लाह के इम्तिहान का और अल्लाह की मोहब्बत का जी मामला है, कभी अल्लाह देके मोहब्बत का इजहार करता है और कभी लेके मोहब्बत का इम्तिहान करता है, दोनों हालात में अल्लाह तबारक तआला बंदे का इम्तिहान लेता है। और एक बात ये याद रखें कि जो जितना अल्लाह से करीब होता है उस पर उतने हालात ज्यादा आते हैं, अजीब बात है, जो जितना अल्लाह से करीब होगा उतने हालात ज्यादा होंगे। ताज्जुब की ये बात ईमान वाले के लिए नहीं है कि उस पर हालात नहीं आते, ताज्जुब की बात ये है हालात क्यों आते हैं, ताज्जुब की बात ये नहीं है कि हालात आ रहे हैं, ये ताज्जुब की बात है क्यों नहीं आ रहे। ईमान वाला है तो हालात आने हैं, ईमान वाला है तो आजमाया जाना है, ईमान वाला है तो परेशानियों में मुब्तला होना है, ईमान वाला है नबी की पैरवी करने वाला है, तो उस शक्ल में मुमकिन नहीं है कि जो हालात आए हैं उन लोगों पे उसका कोई जर्रा और शम्मा और कोई हाल हमारे ऊपर ना आए, ये सवाल ही नहीं पैदा होता।
इसलिए कहना क्यों आ रहे हैं, क्यों का सवाल ये बतला रहा है हमें, क्यों अगर हमारी जबान पर आ रहा है कि हम राजी नहीं है इन हालात में, इन हालात पे राजी नहीं है, क्यों का सवाल ही नहीं पैदा होना चाहिए कि मेरा अल्लाह मुझे जिस हाल में रखेगा उस हाल में राजी हूं। मैंने एक हदीस बारहा आपको सुनाई, आज फिर सुनाता हूं इन हालात के तनाजुर में। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हदीस कुदसी है कि मुसीबतें और बलाएं रोजाना अल्लाह से पूछती मैं कहां छिपी हूं, मुसीबतें रोजाना पूछती हैं इला अयन अतवज्जह या रब, अल्लाह मैं कहां जाऊं। अल्लाह फरमाता उली ताअती व औलियाई, मेरे दोस्तों के पास चली जाओ, मेरे फरमा बरदार बंदों के पास चली जा, लिअम्तहिनहुम मैं उनको आजमाऊंगा और उनके सब्र की बुनियाद पर उनके दर्जात को बुलंद करूंगा। और रोजाना नेमतें, खुशियां, राहतें, आसाइशें ये पूछती हैं इला अयना अतवज्जह या रब, इला मैं कहां जाऊं। अल्लाह फरमाता इला आदाई, इला आदाई मेरे दुश्मनों के पास चले जाओ, मेरे ना मानने वालों के पास चली जाओ कि मैं उनको राहतों और आसाइशों में डाल करके आखिरत का ध्यान खत्म कर दूंगा, तौबा की तौफीक छीन लूंगा, उन आराम तलबियों में पढ़ करके, राहतों में पढ़ करके गफलत की जिंदगी गुजार कर बगैर तौबा के आएंगे और फिर मैं उनके ऊपर अजाब का कोड़ा बरसाऊंगा। तो इसलिए अगर हालात आ रहे हैं बहुत ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं, हम इंसान हैं, हालात की वजह से मुतासिर हो जाते हैं, इंसानी फितरत है। लेकिन बहुत ज्यादा जो है आदमी इतना हालात से मुतासिर ना हो जाए, मालूम है डिप्रेशन का शिकार हो गया और उसी का चर्चा उसी का तस्किरा हर जगह कर रहा है। अगर बंदा हालात से खुश है तो उसकी अलामत यह है कि जब हालात आएंगे अल्लाह की तरफ मुतवज्जे होगा, अल्लाह की तरफ मुतवज्जे होगा। हालात आने के बाद आमाल में इजाफा हो गया, पहले तहज्जुद नहीं पढ़ता था, परेशानियां आई तहज्जुद भी पढ़ने लगा, पहले तिलावत की पाबंदी नहीं थी, मुश्किलात आई तब रोजाना पारे की तिलावत कर रहा है, पहले सलातुल हाजा नहीं पढ़ता था, जब चारों तरफ से बलाओं ने उसको घेर लिया है अब रोजाना सलातुल हाजा पढ़कर 15 मिनट अल्लाह के सामने गिड़गिड़ा रहा है, रो रहा है। अगर यह कैफियत हालात के आने के बाद आई है तो इसका मतलब अल्लाह राजी है, अल्लाह ने खुश होकर के हालात दिए हैं, अल्लाह इम्तिहान लेना चाहता है, दर्जात बुलंद करना चाहता है। और अगर हालात के आने के बाद गिला है, शिकवा है, शिकायतें हैं, लोगों से कहना सुनना है, रोना धोना है लोगों के सामने, और आमाल में ज़ौफ आ रहा है, आमाल में कमजोरी आ रही है, पहले 5 वक्त पाबंदी से पढ़ता था अब 1-2 वक्त की गोल कर देता है, पहले तिलावत जिक्र भी पाबंदी से कर रहा था अब उसके अंदर भी क्या है नागा कर देता है, पहले जबान पर शिकवे शिकायतें नहीं थे अब तो जिससे देखो अपनी रोना रोता रहता है, अल्लाह से नहीं कहता बंदों से कह रहा है। भाई हालात किसने भेजे? अल्लाह ने भेजे। तो हम इन हालात को अगर नॉर्मल करना चाहते हैं तो कौन करेगा? अल्लाह ही तो करेगा, और अल्लाह हालात नॉर्मल करेगा आमाल से। हालात का ताल्लुक आमाल से है, हालात का ताल्लुक अहवाल से नहीं, तदबीरों से नहीं है कि तदबीरों से हालात खत्म होंगे, आमाल से हालात बदलेंगे। तो अगर शिकवे शिकायतें हैं और आमाल के अंदर कमजोरी आ रही है तो इसका मतलब ये हालात उसके ऊपर अल्लाह तबारक व तआला ने नाराज होके डाले, नाराज होके डाले। तो इसलिए जब भी हालात हमारे ऊपर आए, इंफिरादी हो, इज्तिमाई हो, आयली हो, मुल्की हो या आलमी हो, हमें अपनी तवज्जो अल्लाह की तरफ बढ़ा देना है। हजरत ईसा अलैहि सलात व सलाम से एक फलसफी ने पूछा कि बताओ अगर अल्लाह तबारक व ताला तीर चलाने वाला हो
आसमान को अल्लाह कमान बनाए, मुसीबतों को तीर बनाए और बंदों को निशाना बनाए, बचने की क्या शक्ल होगी? चलाने वाला कौन है? अल्लाह, जिसका खता, जिसका निशाना खता नहीं करता। आसमान कमान बना हुआ है और तीर क्या है? मुसीबत है, मुसीबत है। ये तीर मुसीबतों के और मारे किसको जा रहे हैं? बंदों को। अब बंदा बचे तो कैसे बचे? ईसा अलैहि सलाम से फलसफी ने सवाल किया। ईसा अलैहि सलाम ने फरमाया, जो तीर चला रहा है उसके कदम पकड़ लो, जो तीर चला रहा है उसके पैरों में पड़ जाओ। तो अब कमान खींचने का मौका ही नहीं होगा, पैरों में उसके पड़ जाओ, इंशाल्लाह कोई तीर नहीं लगेगा तुम्हारे। जब हालात हमारे ऊपर आ रहे हैं और अल्लाह हालात डाल रहा है तो हमें क्या करना है? अल्लाह के पैरों में पड़ जाना है, अल्लाह को मना लेना है, अल्लाह को राजी कर लेना है, अल्लाह को खुश कर लेना है। अपना गिड़गिड़ाना हमें ज्यादा कर देना है। ये हालात धीरे धीरे सारे के सारे क्या खत्म होना शुरू हो जाएंगे, सारे खत्म होंगे। एक हदीस मैंने बहुत पहले सुनाई थी, इन हालात के तनाजुर में फिर सुना रहा हूं आपको। अल्लाह के नबी जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि अल्लाह तबारक व तआला कहता है, अनल मलिक मालिकुल मुल्क, मैं बादशाह हूं, बादशाहों का बादशाह हूं, उलूबुल इबाद बियदी, उलूबुल मुलुक बियदी, बादशाहों के दिल मेरी मुट्ठी में, मेरे कब्जे में। अल्लाह ताला फरमाता है, फिर अल्लाह कहता है, अनल इबाद इजा असौनी हवलतु कुलूबहुम बिन निक्मति वल अज़ाब फयसूमूहुम सू अल अज़ाब, कि मेरे बंदे जब मेरी नाफरमानी करते हैं तो मैं बादशाहों के दिलों को सख्त कर देता हूं और फिर वो मेरे बंदों को तरह तरह की मुसीबतों में मुब्तला करते हैं। وأن العباد إذا أطاعوني حولت قلوبهم من رأفة والرحمة، اور بندے جب میری اطاعت کرتے ہیں تو ان کے دلوں کو میں نرم کر دیتا ہوں، میں ان کے دلوں کو نرم کر دیتا ہوں، اب وہ تکلیف نہیں دیتے بلکہ فیصلے خیر کے اور حق کے اور صحیح کرتے ہیں۔ اللہ فرماتا ہے، فلا تدعو علیہم، تم ان ظالموں کے حق میں بد دعا نہ کرو۔ عجیب بات، ظالموں کے حق میں، بادشاہوں کے حق میں بد دعا نہ کرو، میں نے مسلط کیا ہے ان کو۔ پھر اللہ کیا کرے؟ تضرعوا وتبتهلوا لکی یکفیکم، تم میرے سے تضرع کرو، انکساری عاجزی کا اظہار کرو، میرے سامنے رو دھو، میری طرف آ جاؤ، مجھے منانے لگو، میں تمہارے لیے سب کی طرف سے کافی ہو جاؤں، سب کی طرف سے کافی ہو جاؤں گا۔ تو اس وقت جو حالات ہیں عالمی سطح پر اہل ایمان کے، یقیناً تکلیف دہ ہیں، دل کڑتا ہے اندر سے، اور جو حساس طبیعت کے لوگ ہیں وہ تنہائی میں بیٹھ کر روتے ہیں، اور رونا چاہیے، لیکن ان حالات سے بہت زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ دانا بینا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ دکھلا رہا ہے کہ کس طریقے سے حالات بدلیں گے اور پلٹیں گے۔ ظالم اپنے ظلم کی انتہا کر دے لیکن اللہ کی قدرت سے ٹکر نہیں لے سکتا۔ ایک دن اللہ تبارک و تعالی ظالم کے ظلم کی وہ سزا دیتا ہے کہ اس کی نسلیں یاد رکھتی ہیں۔ وہ سزا اللہ کی طرف سے ملتی ہے اور مل کر رہے گی۔ فرعون کے بارے میں کوئی سوچ نہیں سکتا، اس کا تختہ پلٹ ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا۔ اللہ نے اس بدبخت کو کیسے ذلیل و رسوا کیا ہے۔ اللہ وہ اللہ ہے، وہ طاقت والا ہے کہ ظالم فرعون کے گھر میں ہی جب اس نے ارادہ کر لیا تو موسیٰ کو پلوا دیا۔ اللہ وہ اللہ ہے کہ جو اللہ مچھلی کے پیٹ میں یونس علیہ السلام کو محفوظ رکھتا ہے۔ تو اس لیے ہمیں اپنے تعلق کو اللہ سے بڑھانا ہے، حالات کا رونا نہیں رونا۔ قرآن صاحب کہہ رہا، ما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر، جو مصیبتیں جو آفتیں جو تمہارے اوپر آئی ہیں، تمہارے
आमाल का नतीजा है, और बहुत सी वो तुम्हारी करतूतें हैं जिनको हम माफ कर देते हैं। कुरान ताकीद के साथ ऐलान कर रहा है, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ, हम तुम्हें जरूर भी जरूर आजमाएंगे। क्या मतलब? ये हो ही नहीं सकता कि हालात ना आए, मुमकिन ही नहीं है। हालात आएंगे, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ, खौफ भी, इस वक्त खौफ लगा हुआ है, हर एक आदमी सहमा हुआ है, डरा हुआ है, क्या होगा। वलजूरी, और फकर फके के हालात भी आएंगे। वनक्स मिनल अव्वाली वल अनफुस, और तुम्हारे माल में कमी भी होगी, तुम्हारी जाने भी जाएंगी। जा रही जाने की नहीं जानी, माल भी खत्म, घर बार भी खत्म, जाने भी हजारों की तादाद में, वल अनफुस, जाने भी जाएंगी तुम्हारी। लेकिन अल्लाह आगे ऐलान कर रहा, वबशिर साबिरीन, सब्र करने वालों को खुशखबरी सुना दो, खुशखबरी सुना दो कि इन हालात में जो सब्र करने वाले हैं उनके लिए मुबारकबाद है, उनके लिए शाबाश है, उनके लिए क्या है, खुश आमदेद है। अल्लदीन इज़ा असाबतहुम मुसीबतुन क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, कि जब उनके ऊपर कोई मुसीबत आफत टूट पड़ती है तो उनका उनकी जबान पर एक ही बोल होता है, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। आप देखो फलस्तीन के मासूम बच्चे, एक बच्चे को डाले हुए हैं किसमें, कपड़े में डाले हुए हैं, इधर से पकड़े हुए, क्या है, शहादत है, शहादत। लेकिन हमारे बच्चे अगर इस खून की हालत में देखने, शायद कि बेहोश हो जाएंगे, बेहोश हो जाएंगे। लेकिन अल्लाह तबारक व ताला ने उनको वो हिम्मत दी, वो हौसला दिया, और वजह उसकी यह है कि उनकी रगों में भी सहाबा का खून दौड़ रहा है, सहाबा का खून दौड़ रहा है। वैसी हिम्मत, वैसे ही हौसला अल्लाह तबारक व ताला ने उनको दिया है, वरना अपनी हाथों से इतनी नाशों को निकालने के बाद आदमी का दिमाग का सल्तनत क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, दिमागी तवाजुन उसका खराब हो जाएगा। लेकिन वो उसी हिम्मत और हौसले के साथ लगे हुए हैं और दुश्मन के छक्के छुड़ा रहे हैं इन हालात में। तो ये अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से हौसला मिलता है, हिम्मत मिलती है। और एक बात आपसे और कहूं कि देखो, मैदान की हार असल हार नहीं होती, मैदान की हार असल हार, अगर मैदान की हार को आप असल हार मानोगे तो इमाम हुसैन हारे हुए हैं। मैदान में क्या है, वो हारे हुए हैं। मैदान की हार अगर हार मानोगे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गज़वे उहद में हारे हुए हैं मैदान की हार में। लेकिन मैदान की हार असल हार नहीं होती, दिल की हार असल हार होती है। क्या आदमी दिल दे बैठे, और यहां पर हक का बोल बाला जैसे इमाम हुसैन के साथ हुआ, और हक हमेशा अल्लाह के नबी के साथ रहा, फतेह अल्लाह के नबी की, इमाम हुसैन की, हमारे अकाबिर की फतेह, अगरचे मैदान में बारहा हारे हैं, लेकिन दलाइल की दुनिया में और हक को साबित करने की दुनिया में न हारे थे, न हारे हैं, न हारेंगे। इसलिए परेशान होने की जरूरत नहीं, ये तो होता रहा है मैदान, किसी के हाथ आता है, किसी के हाथ नहीं आता। तो हिम्मत ना हारें, हौसला रखें, हिम्मत रखें, और अल्लाह की तरफ अपनी तवज्जो को बढ़ाकर रखें। बढ़ाओगे ना, अब मैंने पहले भी कहा था कि रोजाना दो रकात नमाज पढ़ के उनके लिए आप दुआ करो, सदका दो, दुआ करो, सदका बलाओं को टालता है, रोजे रखो, दुआ करो, नहीं रख रहे रोजे, आप नियत करो कि कम से कम पीर और जुमरात का रोजा रखकर उनके लिए दुआ करेंगे। आप सब नियत करो कि पीर का जुमरात का रोजा रखेंगे, सदका करेंगे, उनके लिए दुआ करेंगे, और दो रकात नमाज, लंबी रातें हो रही हैं, सुबह के वक्त 5 बजे भी अगर उठ जाओ जल्दी से, दो रकात पढ़ लो तहज्जुद की, वो वक्त अल्लाह से मांगने का लेने का होता है, उस वक्त अल्लाह से अपने लिए और उन मजलूमों के लिए, उन बेकसों बेसहारों के लिए जो घरों से बेघर कर दिए गए हैं और जिनकी दुनिया उजाड़ दी गई है, उनके लिए दुआ मांगो। ना मालूम अल्लाह किसकी सुन ले, किसकी सुन ले। तो इसलिए हमें जो करना है वो करें, जो काम करने के हैं वो हम करेंगे, तो इंशाअल्लाह हम फिर अल्लाह की निगाह में मातूब नहीं ठहरेंगे। और अगर हमने इतना भी न किया तो हम भी मुजरिम हैं, हम भी मुजरिम हैं।
अल्लाह हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए।